Happy Holi! एक बार की बात है, जंगल में एक लोमड़ रहता था जिसका नाम था फिल्बी। वो एक छोटे से घर में रहता था। वैसे फिल्बी अमीर था, उसके पास बहुत महंगे महंगे कपड़े और गैजेट्स थे, पर वो बिल्कुल भी ईमानदार नहीं था। उसने गलत तरीकों से ये पैसे कमाए थे और फिल्बी बहुत बड़ा झूठा था। ओ फिल्बी, कैसे हो तुम? तुम थके हुए लग रहे हो। बहुत बुरा वक्त चल रहा है मिस्टर पेग। मेरी पत्नी बीमार थी बहुत ज्यादा। इतने दिन मैं उसी के साथ था और मेरे सारे पैसे भी खत्म हो गए। ओह, ये तो बहुत बुरा हुआ फिल्बी। अब तुम्हारी पत्नी कैसी है? ओह नहीं फिल्बी मेरे दोस्त, तुम ये पैसे रख लो, प्लीज मना मत करना, रख लो ना। ला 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 ला। आज एक और बेवकूफ बन गया, ये सबसे अच्छी जिंदगी है। अब सिर्फ आराम और कुछ नहीं। मेरी बीवी बहुत बीमार है, मेरे पास पैसे भी नहीं बचे। नहीं, मैं तुमसे पैसे नहीं ले सकता, पर अगर तुम कहते हो तो। पर तुम जानते हो ना, झूठ कभी नहीं छुपता। एक दिन फिल्बी ने जिन जानवरों को बेवकूफ बनाया था वो सब इकट्ठा हुए। हमारे दोस्त फिल्बी का बुरा वक्त चल रहा है, चलो उसे मिलते हैं। हाँ, उसे अच्छा लगेगा। हाँ चलो चलते हैं। फिल्बी, हम तुमसे मिलने आए हैं। ओ नहीं, ये यहाँ क्या कर रहे हैं? फिल्बी दोस्त, दरवाजा खोलो। हम जानते हैं तुम अंदर हो, टीवी की आवाज आ रही है, बस वो ठीक हो। हाँ शायद वो रो रहा और दुखी हो। घोड़ेलाल, तुम खिड़की से देख सकते हो क्या? फिल्बी दोस्त, ये क्या है? क्या हुआ? अंदर क्या देखा? उसने हमें बेवकूफ बनाया, उसके पास तो बहुत पैसा है। मुझे नहीं लगता कि उसकी बीवी भी है, चलो उसे सबक सिखाए। हाँ हाँ। नहीं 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 नहीं, मेरी बात सुनो जरा मेरी। कुकू टीवी। Happy Holi!